मैं डॉक्टर गौरव त्रिपाठी, वाइटैलिटी ऑस्टियोपैथी क्लिनिक लखनऊ से। ये हमारे साथ एक पेशेंट हैं, 36 ईयर ओल्ड लेडी। इनको तकलीफ ये है कि इनको अपने कान में एक झंझनाहट जैसा महसूस होता है, हमेशा आवाज सुनाई देती है, खास तौर पे लेटने पे, जिसके लिए ईएनटी को विजिट किया, कोई काम बना नहीं। और जब हमें मालूम पड़ा तो इनको आज ड्राई नीडलिंग का एक ट्रीटमेंट सेशन हम ले रहे हैं। देखिए, ये एक कॉमन कंडीशन है जिसमें कुछ लोग कहते हैं सीटी बजने जैसा आवाज आती है, कभी बताते हैं कुछ की सरसराहट मालूम पड़ती है कान में, अलग अलग एक्सप्लेनेशंस देते हैं। इसको टिनाइटिस कहते हैं बेसिकली। और इसके लिए ड्राई नीडलिंग के सेशन में पेशेंट को सुपाइन लाइंग में जब हम काम कर रहे हैं तो हम लेटरल टेरिगॉइड और मीडियल टेरिगॉइड मसल को रिलीज करेंगे। ये मैसिकेशन में इस्तेमाल होने वाली जबड़े की मांसपेशी है जो कि यहाँ पर होती है। ये ज़ाइगोमेटिक प्रोसेस है। ज़ाइगोमेटिक प्रोसेस में अंदर की तरफ ये मसल है। इसमें ड्राई नीडलिंग करने के लिए हम लगभग 180 डिग्री पे इस मसल में जाएंगे, 15 मिनट के लिए छोड़ेंगे, फिर हटाएंगे। फिर मीडियल टेरिगॉइड हमारे जबड़े का, ये नीचे वाले जबड़े का इस एंगल पे, बिल्कुल जहां मेरी फिंगर है, इस फिंगर टिप में मीडियल टेरिगॉइड है। मीडियल टेरिगॉइड पे नीडल करने में हमको हाथ से उसको पकड़ के रखना होगा। तो 15 मिनट का वो सेशन हम यहाँ दिखा नहीं पाएंगे, मगर लेटरल टेरिगॉइड हम अभी ड्राई नीडलिंग करेंगे। और ये एक ऐसा ट्रीटमेंट सेशन होगा जो कि इनको न केवल बीमारी से राहत दिला देगा एक ही बार में, बल्कि वो हजारों रुपए वो दवाइयां जो कि अनावश्यक रूप से खाती या खा चुकी थी, उन सब जो लोग भी ये देख रहे हैं, अगर ऐसी कोई शिकायत, कान में झंझनाहट महसूस होना, सरसराहट जैसा लगना, सीटी बजना, झींगुर जैसी आवाज, झंझनाहट की मालूम पड़ना, ऐसा कुछ भी होता है, ये टिनाइटिस है। और इसका इलाज ड्राई नीडलिंग से फिजियोथेरेपी और ऑस्टियोपैथी में किया जाना बहुत सरल और संभव है। देखने में ऐसा लगता है लोगों को कि इसमें सेशन में शायद कहीं कोई दर्द होता है, मगर इसमें कोई दर्द नहीं होता। zygomatic bone, needle placed, hit, go inside, done। कोई दर्द तकलीफ? मुंह से बोल सकते हैं आप, हंसना नहीं है, बोलना भी सकते हैं। कोई दर्द बोल के बताइए। दर्द है यहाँ पे आपके दांत निकलवाया गया था? हाँ। 1-1.5 महीना हो गया उस बात को? हाँ। ओके, ठीक। 15 मिनट आराम से लेटिए, उसके बाद इसको हटाते हैं। तो ये लेटरल टेरिगॉइड ड्राई नीडलिंग का सेशन था जो कि टिनाइटिस की कंडीशन के लिए हमने अभी लिया है। इसके बाद हम स्प्लीनियस कैपिटस, मेस्टॉइड प्रोसेस और मीडियल टेरिगॉइड मसल, इनको भी ड्राई नीडलिंग करेंगे। इस काम को पूरा करने में लगभग हमें 1 घंटा लगेगा और उसके बाद ये पूरी तरीके से ठीक होंगे। थैंक यू वेरी मच।